ये है बजट में गेमिंग पीसी जो कि AM5 सॉकेट में आ गया था, जिसका ओवरऑल कॉस्ट 53 तक गया। अब DDR5 में 53 के आया, मतलब क्या क्या कॉन्फ़िगरेशन आ सकता है, इसको जानने के लिए पूरा वीडियो में बने रहो। इस पीसी में प्रोसेसर यूज किए Ryzen 5 8500G, जिसका 6 कोर 12 थ्रेड होता है। 22 एमबी कैचे 3.5 गीगाहर्ट्ज को बूस्ट करके 5 गीगाहर्ट्ज तक कर सकते हैं, जो कि AM5 सॉकेट में आ जाता है। गेमिंग के लिए बजट में एक नंबर प्रोसेसर है, जो 14600 तक ऑनलाइन भी मिल जाता है। रैम है 16 GB कॉर्सर का 5200 मेगाहर्ट्ज, जिसका स्पीड एक नंबर है। SSD है WD Blue, जिसका स्पीड 4000 Mbps तक है, और ये 500 GB का है। इसमें 500 GB बहुत है। ये सब के लिए मदरबोर्ड यूज कर रहे हैं B650 गेमिंग वाईफाई प्लस, जिसमें रैम का 4 स्लॉट, SSD का 2 स्लॉट, ग्राफिक्स कार्ड का 2 स्लॉट टाइप C पोर्ट के साथ आता है। AM5 सॉकेट में ये बेस्ट मदरबोर्ड है। और पावर सप्लाई यूज किए एंट स्पोर्ट में 80 प्लस ब्रॉन्ज 650 वाट। कैबिनेट है लैबकेयर कंपनी का, जिसमें पहले से 4 फैन देता है, रिमोट कंट्रोल है, RGB चेंज हो जाता है। अब इसी कैबिनेट में सारा पार्ट्स को करते हैं बिल्ड।
सीपीयू तो रेडी हो गया, इसके साथ एलजी का 22 इंच आईपीएस में 100 हर्ट्ज का मॉनिटर भी है और इस प्रोसेसर में अलग से कोई ग्राफिक्स कार्ड यूज करने का जरूरत ही नहीं। इंटीग्रेटेड जो ग्राफिक्स कार्ड दिया है वो हेवी होता है, बाकी तो आराम से इसमें वीडियो एडिटिंग का काम, गेमिंग का काम हो जाएगा। और इसमें आरजीबी कीबोर्ड माउस भी है। पूरा ओवरऑल बोले तो 53K के अंदर पूरा सेटअप बिल्ड हो गया था और ये ऑर्डर है बाहर से। इस वीडियो में तो इतना ही, बाकी ज्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना और ज्यादा चाहिए तो हमारे वेबसाइट पे आके व्हाट्सएप मैसेज करके कुछ भी पूछ सकते हो। और हाँ, एक लाइक करके चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेना।